بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم اسلامی بھائیو، بزرگوں، نوجوانوں، عزیز بچوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج کا ہمارا موضوع ہے خیر اور شر کے کاموں میں تعاون۔ تو سب سے پہلے موضوع میں جو تین الفاظ ہیں ان کو ہم جانیں گے، خیر کس کو کہتے ہیں، شر کس کو کہتے ہیں اور تعاون کا کیا مطلب ہے۔ خیر کی تعریف کیا ہے، خیر کس چیز کو بولتے ہیں؟ تو ہر وہ چیز جس کو حاصل کرنے کے لیے، جس کو پانے کے لیے ہر عقل مند شخص خواہش رکھتا ہے اور اس کے لیے کوشش کرتا ہے، چاہے اس کا تعلق دنیا سے ہو یا آخرت سے ہو، اسے کیا کہتے ہیں؟ خیر کہتے ہیں، اسے خیر کہا جاتا ہے۔ اور خیر کے مختلف نام قرآن کے اندر اور حدیث کے اندر آئے ہوئے ہیں، جیسے البر، بر کا مطلب نیکی، معروف، الاحسان یا الجزاء الحسن وغیرہ، یہ مختلف نام ہیں خیر کے۔ یہ خیر کی تعریف ہوئی۔ شر کس کو کہتے ہیں؟ شر ہر وہ چیز جس سے ایک عقل مند انسان، ایک نارمل انسان دور بھاگتا ہے، اس کے قریب نہیں جاتا یا اسے کم از کم ناپسند کرتا ہے، اسے شر کہا جاتا ہے، چاہے اس شر کا تعلق دنیاوی معاملات سے ہو یا آخرت کے معاملات سے ہو۔ کوئی بھی عقل مند انسان جس چیز سے دور بھاگے، جس کے قریب نہ جائے، جس کو پسند نہ کرے، اسے کیا کہا جاتا ہے؟ شر کہا جاتا ہے۔ اور شر کے مختلف نام ہیں، جسے ہم اپنی زبان میں برائی کہتے ہیں، گناہ کہتے ہیں، عربی میں اسی کو شر کہا جاتا ہے، الاسم کہا جاتا ہے، المنکر وغیرہ کے نام سے جانتے ہیں۔ تو یہ ہو گیا خیر اور یہ ہو گیا شر۔ اب خیر اور شر کی تعریف جان لینے کے بعد یہ جانتے ہیں کہ تعاون کا کیا مطلب ہے۔ تعاون یہ عربی زبان کا لفظ ہے، اور تعاون کہتے ہیں کہ ایک دوسرے کی ہیلپ کرنا، مدد کرنا، اس کو کہتے ہیں تعاون۔ میں آپ سے تعاون چاہتا ہوں، تو گویا کہ میں آپ سے مدد مانگ رہا ہوں۔ تو تعاون کا مطلب ہوتا ہے ایک دوسرے کے کام آنا، ایک دوسرے کی ہیلپ کرنا، ایک دوسرے کی مدد کرنا۔ تو یہ موضوع میں موجود تینوں الفاظ کا مطلب ہو گیا، خیر کیا ہے، شر کیا ہے اور تعاون کا کیا مطلب۔ اب کس کس طریقے سے انسان کسی کا تعاون کرتا ہے، تو کبھی کوئی خیر پر تعاون کرتا ہے، کبھی کوئی شر پر بھی مدد کر دیا کرتا ہے۔ آپ دیکھیں سماج، بہت سارے لوگ اچھائی کے کام میں مدد کرتے ہیں اور بہت سارے لوگ دوسروں کی برائی کے کام میں ان کی مدد کرتے ہیں۔ تو مختلف طریقوں سے ایک انسان دوسرے انسان کے کام آتا، چاہے اچھائی کے اعتبار سے یا برائی کے اعتبار سے۔ لیکن تعاون کے طریقے کیا ہوتے ہیں، کس کس شکل میں انسان دوسرے کی ہیلپ کرتا ہے، دوسرے کا تعاون کرتا ہے، دوسرے کی مدد کرتا ہے؟ نمبر ایک، ذاتی طور سے اس کو لے کر کے چلا گیا، اس کا کوئی کام کر دیا کہ بھائی اس کا کام نہیں ہو رہا تھا، اس کا وہ کام کر دیا، تو اپنے آپ کو آگے بڑھا کر کے اس بندے کا کام اس نے کر دیا، یہ ایک طریقہ ہوا۔ دوسرا طریقہ، وہ وہاں گیا نہیں لیکن اس کو راستہ دکھا دیا کہ بھائی یہاں سے چلے جاؤ، فلا جگہ پہنچ جاؤ گے، چاہے وہ خیر کا راستہ دکھا رہا ہو یا برائی کا راستہ دکھا رہا ہو۔
लेकिन बहरहाल वो उसकी मदद कर रहा है, उसका ताउन कर रहा है, कैसे, रास्ता दिखाकर, गाइड करके, रहनुमाई करके, उसे उस मंजिल का रास्ता, मैप, लोकेशन सब बता करके वो उसकी हेल्प कर रहा है, उसका ताउन कर रहा है। ये दूसरा तरीका हुआ। तीसरा तरीका क्या है, माल खर्च करके हम किसी की मदद करते हैं, माल खर्च करते हैं, एनर्जी नहीं लगाते हैं। कोई हमारे पास आया ताउन के लिए कि भाई ये काम मेरा करवा दीजिए, तो हम जाती तौर से जाकर के कर सकते हैं, लेकिन हम नहीं जाते, क्या कहते हैं, लो ये पैसा लो, जाके किसी और से करवा लो, या जाकर फला साहब को ये पैसा दे देना, तुम्हारा काम हो जाएगा। तो माल के जरिए हम किसी का ताउन करते हैं, चाहे खैर पर या शर पर। अगर ये ताउन खैर के काम में हो तो उसके बहुत सारे फायदे हैं, और अगर ये शर के काम में हो तो इसके बहुत सारे नुकसान भी। लेकिन हमारा मजहब, हमारा दीन, हमारी शरीयत हमें एक कानून देती है ताउन और मदद के हवाले से, किसी की आपको मदद कब करना है और किसी की मदद आपको कब नहीं करना है। सीधा सा जाबिता है, सीधा सा उसूल है, सीधा सा फार्मूला है, सीधा सा कानून है। अल्लाह फरमाते हैं सूरतुल माईदा की आयत नंबर 2 में, वतआवनु अलल बिर्री वत्तक्वा, कि आपस में एक दूसरे की मदद करो नेकी के काम पर, भलाई के काम पर, तकवा के काम पर, अच्छाई के काम पर, दीन के काम पर, भलाई के काम पर एक दूसरे की मदद करो। और अल्लाह ने आगे कहा, वला तआवनु अलल इस्मि वल उदवान, गुनाह के काम पर, दुश्मनी के काम पर, ज्यादती के काम पर किसी की मदद नहीं करना। फिर अल्लाह ने साथ में क्या कहा, वत्तकुल्लाह, अगर किसी की मदद किया बुराई के काम पर तो याद रखो अल्लाह से डरना तुम्हारा काम है, अगर नहीं डरे तो इन्नल्लाह शदीदुल इकाब, बेशक अल्लाह सख्त सजा देने वाला। ये इस्लाम जाबिता दे रहा है, कानून दे रहा है, उसूल दे रहा है, किसी की मदद करने का उसूल, फार्मूला, कानून याद कर लो। अगर अच्छाई का काम है, खैर का काम है, तब तो आगे बढ़ करके उसकी मदद कर दो, चाहे खुद जा करके, रास्ता दिखा करके, माल खर्च करके। लेकिन अगर वो काम बुराई का है तो किसी भी सूरत में तुम्हें उसका ताउन, उसकी मदद नहीं करना। अब आपने किसी के खैर के काम पर मदद कर दी, किसी के आप काम आ गए, तो आप याद रखें प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हदीस है, मन दल्ला अला खैरिन फलहु मिस्लु अज्र फाइलिह। आपने किसी को मस्जिद का रास्ता बता दिया, आपके इलाके में कोई बंदा आया उसको नहीं मालूम था, आपने उसकी मदद कर दी, तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिसने किसी की रहनुमाई कर दी खैर के काम पर, तो उसको तो सवाब मिलेगा अगर वो करेगा, लेकिन साथ साथ जिसने बताया है उसको भी सवाब मिलेगा। अद्दालु अलल खैरी कफाइलिह, भलाई की तरफ रहनुमाई करने वाला भलाई करने वाले के जैसा है। ये प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस। और याद रखें, हमारे यहां मसला क्या है, हम चेहरा देख करके किसी का काम करते हैं, ये हमारे काम आएगा तो इसका काम हम करेंगे, और अगर ये हमारे किसी काम का नहीं है तो उसकी तरफ हम तवज्जो भी नहीं देते। ये हमारे समाज की बहुत बड़ी सच्चाई है, और इस हमाम में मालदार भी है, बहुत सारे उलमा भी हैं, आवाम भी है, और जो है समाज का एक बड़ा तबका इसके अंदर। सेठ साहब है तो अच्छे से मिलेंगे, कोई मुअज्जिन आ गया बेचारा, कोई गरीब आ गया उससे हम जो है मुस्कुरा करके मिलते, तवज्जो भी नहीं देते, उसकी तरफ देखते भी नहीं हम कि कहीं कोई जो है हमसे कोई काम ना करवा ले, कोई ताउन ना मांग ले। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से हजरत जरीर बिन अब्दुल्लाह अल बजली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क्या फरमाते हैं कि जब से मैं इस्लाम लाया, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी ऐसा नहीं हुआ कि मेरी आपसे मुलाकात हुई हो और आपने मुस्कुरा कर मुझसे मुलाकात ना की, कभी ऐसा नहीं हुआ। जब भी मिले मुस्कुरा कर मिले, जब भी मिले मोहब्बत से मिले, जब भी मिले प्यार से मिले। कहां जरीर बिन अब्दुल्लाह अल बजली और कहां प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और हमारे यहां अगर सामने वाले से हमारा एक पैसे का भी फायदा नहीं है तो हम उसकी तरफ नजर उठा करके देखते भी नहीं है, चल आएगा जाएगा, तेरा मुझसे क्या काम है, मैं तेरा क्या लगता हूं,
मैं तेरा काम क्यों करूं। कल किसी ने बहुत अच्छा जुमला कहा, हमारे यहां बहुत सारे लोग जो है काम ना करने की तनख्वाह लेते हैं और काम करने के लिए रिश्वत लेते हैं। ये हमारे यहां सच्चाई है, फायदा नहीं है तो काम नहीं करेगा, अगर सामने वाले से फायदा है तब जाकर के काम करेगा, तब उसके काम आएगा। इस्लाम क्या कहता है? भाई वो अजनबी हो, पहचान वाला हो, रिश्तेदार हो, गैर रिश्तेदार हो, अगर उसने तुमसे मदद मांग लिया है या तुम्हें पता है कि उसके तुम्हें काम आना चाहिए तो उसके काम आओ। हदीस है, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अद्दीनु अन्नसीहा, फरमाया दीन खैरखाही का नाम है। कुलना लिमन ही या रसूल अल्लाह, साहबा कहते हैं हमने पूछा अल्लाह के रसूल, दीन खैरखाही का नाम है लेकिन किसके लिए, किस मसले में? दीन तो बहुत बड़ा है, दीन की तालीमात बहुत बड़ी है, तो दीन में खैरखाही हम करें तो किसके साथ? प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाम लिया अल्लाह का, नाम लिया फरिश्तों का, नाम लिया लोगों के इमाम का जो तुम्हारा लीडर है उसका, और नाम लिया कहा वआम्मतिहिम, जो इंसानों का तबका है, आम लोग हैं, इन आम लोगों में से भी अगर कोई दीन के नाम पर तुमसे कुछ मांग रहा है तो उसके साथ तुम खैरखाही करो। लेकिन हम नहीं करते, हम नहीं करते, हमारा पहचान वाला है तो करेंगे, नहीं पहचान वाला है तो नहीं करेंगे। आज हम जो फायदे पर जी रहे हैं, गिव एंड टेक वाला फार्मूला है, दोगे तो दूंगा, नहीं दोगे तो नहीं दूंगा, मेरे काम आओगे तो आऊंगा, नहीं आओगे तो नहीं आऊंगा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं, मुसलमान का क्या मामला, अल मुमिनु लिल मुमिनी कल बुनियाद का, एक मोमिन दूसरे मोमिन के लिए एक बुनियाद इमारत की तरह होता है, यशुद्दु बादुहु बाज़ा, जैसे इस दीवार का एक हिस्सा दूसरे हिस्से को मजबूत करता है ना, अगर अलग अलग हो तो दीवार नहीं बनती, अगर ईंटें अलग अलग हो तो वो दीवार कमजोर होगी, ऐसे ही मुसलमान दूसरे मुसलमान के लिए मजबूती का जरिया और सबब होता है, उसके काम आता है। अगर ये मुसलमान अलग अलग रहे तो क्या हुआ, कोई इधर से जो है इनकी तरफ तिरछी नजर डालेगा, कोई इधर डालेगा, कोई इधर से, ये आपस में बिखरे हुए हैं तो इनको जैसे चाहो लूट लो, इन पर जैसे चाहो हमले करो, और कर रहे हैं लोग, फायदा उठा रहे हैं। तो एक मुसलमान दूसरे मुसलमान के लिए जो है बुनियाद इमारत की तरह, यशुद्दु बाज़ुहु बाज़ा। एक हदीस के अंदर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, हम बार बार सुनते हैं, मसलुल मुमिनीन फी तवादिहिम व तराहुमिहिम व तआतुफिहिम कमसलिल जसदिल वाहिद, कहा तमाम मोमिनों की मिसाल आपस में रहम करने में, शफकत करने में, मोहब्बत करने में ऐसे ही है कि जैसे कि एक पूरी बॉडी होती, पूरे मुसलमान एक जिस्म की तरह है, इदश्तका मिन्हु उदुन तदा लहु साइरुल जसद बिस्सहर वल उम्मा, कहा अगर जिस्म के किसी एक हिस्से को तकलीफ हो तो पूरा जिस्म जो है उस तकलीफ को महसूस करता है, यहां सुई चुभ जाती है लेकिन पूरा जिस्म महसूस करता है, यहां कोई जो है थोड़ी फुंसी निकल गई पूरी बॉडी उस तकलीफ को महसूस करती है, ऐसे ही एक मुसलमान को तकलीफ हो तो दूसरे तमाम मुसलमानों को तकलीफ होनी चाहिए। लेकिन आज तो हम खुश होते हैं, हम तो खुश होते हैं आज, है अरे अच्छा हुआ फलाने के साथ ऐसा हो गया, ये बहुत गलत बात है, मुसलमान ऐसा नहीं होता, मुसलमान खैर के काम पर ताउन करता है, खैर के काम पर मदद करता है, अपने भाई के लिए तरक्की की दुआ करता है, इसलिए कि ये एक जिस्म की तरह है, एक बुनियाद और एक इमारत की तरह है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस के अंदर और बयान किया, फरमाया नेकी के कामों में लोगों का ताउन करो, भलाई के कामों में लोगों का ताउन करो, यहां तक कि अगर तुम्हारे यहां कोई मजदूर काम करता है ना तो उस मजदूर के साथ खैरखाही करो। और प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वला तुकल्लिफूहुम मा यगलिबुहुम, उन्हें किसी ऐसे काम की जिम्मेदारी मत दो कि जिस काम के बोझ तले वो दब जाएं। हमारे यहां लोग फायदा उठाते हैं मजबूरी का, दुकान में हमारे यहां कोई काम करता ना तो उसकी मजबूरी का, जो चाहो काम करा लो, इससे घर की सब्जी भी मंगवाते हैं, बच्चे को स्कूल भी भेजवाते हैं, बच्चे को स्कूल से भी उठवाते हैं, गाड़ी भी साफ करो, सारे कामों की तनख्वाह दे रहे हो उसको, वो बेचारा मजबूरी में तो कर जाता है, वो मजबूरी में कर रहा है क्योंकि उसको अपने घर का चूल्हा जलाना है, अपने बच्चों का पेट पालना है, अपने घर की देखरेख करना है, वो मजबूरी में कर रहा है,
और हम हैं कि उसकी मजबूरी का फायदा उठाते हैं। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि उनको किसी ऐसे काम की जिम्मेदारी मत दो जिस काम के बोझ तले वो दब जाएं, और अगर कोई ऐसा काम उन्हें देते हो तो फरमाया फाइनुहुम, खुद जाकर के उनकी मदद करो, जाओ उनकी खुद मदद करो। कोई बोझ है, कोई 50-60 किलो का वजन है, खुद उठा करके गाड़ी में रखवा दो, छोटे नहीं बन जाओगे, तुम्हारा अपना काम है, मदद करो उसकी। तुम्हारी वजह से हो सकता है उसका भला हो जाए, उसकी दुआ हो सकता है तुम्हें लग जाए, लेकिन हम नहीं सोचते। ये खैर के काम पर ताउन है, ये अच्छाई के काम पर ताउन है। हम क्या सोचते हैं, अरे हम 8,000 रुपया दे रहे इसको, मैं जाऊं? मैं तो नहीं जाऊंगा। 8,000 रुपया दे करके खरीद लिया आपने उसको, जो चाहेंगे करवाएंगे। अगर आपने उसके असल काम के अलावा उस 8,000 रुपए में 10, 12, 15 जो भी तनख्वाह आपने मुकर्र की है उसके अलावा कोई काम आपने करवाया, ये जुल्म है, ये जुल्म है। और अल्लाह जुल्म की सजा इसी दुनिया के अंदर दे करके रहता है। यकीन ना आए, अपनी जिंदगियां खंगाल डालो, किसी के ऊपर जुल्म किया होगा, इसी वजह से किसी मुसीबत में हो, किसी परेशानी में हो, दो गुनाहों की सजा अल्लाह इसी दुनिया में बंदे को दे देता है, जल्दी करता है उस दोनों गुनाहों के सजा देने में। एक, मां बाप की नाफरमानी, रिश्तेदारी को तोड़ना, बाज़ उलमा ने कहा कि मां बाप की नाफरमानी, और दूसरे अलबग़ी, जुल्म करना। जालिमों का पूरा डेटा उठा लो, पूरी हिस्ट्री उठा लो, कोई जालिम ऐसा नहीं मिलेगा जिसको अल्लाह ने दबोचा ना हो, इल्ला ये कि उसने तौबा कर लिया, तौबा की वजह से तो अल्लाह माफ कर देता है, दबोचता है अल्लाह ताला। तो अपनी जिंदगियां देखो, अपने कारनामे, अपने करतूत देखो कि दुकानों में मजदूरों के साथ किस तरीके का सलूक करते हो, क्या उनके साथ ताउन कर रहे हो खैर के काम पर, या जो है उनको किसी ऐसे काम की जिम्मेदारी दे रहे हो जो उनके काम का, उनके बस का है ही नहीं। आइए अब देखते हैं कि खैर के काम पर ताउन के क्या क्या रास्ते हो सकते हैं। लेकिन एक चीज आप ये भी जाने कि खैर दो तरह का होता है, खैर दो तरह का होता है। एक खैर है जिसे खैर मुतलक कहते हैं, खैर मुतलक यानी सबके लिए खैर है वो, जैसे नमाज, नमाज सबके लिए खैर है, सबके लिए खैर है ना नमाज, हाँ, तो नमाज सबके लिए खैर है, किसी के लिए नमाज बुरी नहीं। एक है खैर मुकय्यद, खैर मुकय्यद किसको कहते हैं, एक के लिए तो खैर है लेकिन दूसरे के लिए क्या है, शर है। कैसे कैसे, बड़ा बारीक सा जुमला है, एक के लिए खैर है दूसरे के लिए शर है। मिसाल के तौर पर चोरी की सजा क्या है, चोरी की सजा हाथ काट लिए जाएंगे, तो ये खैर है या शर है, हा? क्या है ये, शर है, ये उस चोर के लिए शर है वक्ती तौर से, लेकिन पूरे समाज के लिए क्या है, ये खैर है, और जाहिरी तौर से शर है, लेकिन अगर आप बातिनी तौर से देखें तो उस चोर के लिए भी क्या है, ये खैर है। उस चोर के क्यों, इसलिए कि इस दुनिया में सजा मिल गई तो वहां क्या है, बन जाएगा वहां पर। जैसे जानी है कि अगर वो जिना कर लेता है तो दुनिया में उसकी सजा अगर उसको मिल गई तो आखिरत में क्या है, उससे बच जाएगा। तो जाहिरी तौर से शर नजर आ रहा है लेकिन वो उसी एक फर्द के लिए, और उसमें भी उसके लिए खैर है, जबकि पूरे समाज के लिए इसके अंदर क्या है, खैर ही खैर है। तो इसे खैर मुकय्यद कहा जाता है। तो ये दो तरह का खैर होता है। इसी को अल्लाह ने क्या कहा, वअसा अन तकरहु शैअ वहुवा खैरुल लकुम वअसा अन तुहिब्बु शैअ वहुवा शर्रुल लकुम, कि कोई चीज जो तुम्हें बुरी लग रही है हो सकता है वो तुम्हारे लिए अच्छी हो, और कोई चीज जो तुम्हें अच्छी लग रही हो सकता है वो तुम्हारे लिए बुरी हो। वल्लाहु यालमु व अंतुम ला तालमून, अल्लाह जानता है और तुम नहीं जानते हो। यहां पर रुक करके एक और चीज, बाज लोगों के जहन में एक सवाल आ सकता है, आता भी होगा और आता भी है, कि खैर ही खैर रहना चाहिए था दुनिया में, शर की क्या जरूरत थी। अच्छा, खैर किसने पैदा किया, किसने, अल्लाह ने, भाई इसमें भी कोई डाउट है तो बोलो ना। खैर किसने पैदा किया, अल्लाह ने। शर किसने पैदा किया, किसने, अल्लाह ने। लेकिन अदब का, मोहब्बत का,
और अल्लाह के साथ एहसान का तकाजा यह है कि शर वाली चीजों को अल्लाह से ना जोड़ा जाए। इब्राहिम अलैहिस्सलाम याद है, उन्होंने जब अपने रब का तआरुफ कराया तो क्या कहा, अल्लज़ी खलक़नी फहुवा यहदीन, वो मेरा रब है, पूरी कायनात का रब है, उसी ने मुझे पैदा किया, पैदा करके क्या किया, हिदायत देता है। वल्लज़ी हुवा युत्इमुनी व यस्कीन, वही खिलाता है वही पिलाता है। फिर आगे क्या कहा, व इज़ा मरिज़्तु फहुवा यशफीन, जब मैं बीमार होता हूं तो वो शिफा देता है। सारी चीजें कह रहे हैं कि अल्लाह ने मुझे पैदा किया, हिदायत दी, खिलाता है पिलाता है और शिफा भी देता है, लेकिन जब बात बीमारी की आई तो इंसानों के हिसाब से ये शर है, ये बुरी चीज है। और अल्लाह के साथ अदब का तकाजा ये है कि अल्लाह के साथ शर को ना जोड़ा जाए। इसीलिए जब बीमारी की बात आई तो कहा जब मैं बीमार होता हूं, ये नहीं कहा कि जब मेरा रब मुझे बीमार करता है तो वही शिफा देता है, बल्कि कहा जब मैं बीमार होता हूं तो मेरा रब मुझे शिफा देता है। तो पांच लोगों के जहन में सवाल आ सकता है कि भाई दुनिया में खैर ही खैर रहना चाहिए था, शर की क्या जरूरत है ना, सवाल आ सकता है ना, सवाल आ सकता है। तो देखें, अगर ये सवाल जहन में आए ना तो ये सवाल अपने दिमाग में इसको क्लोज कर दें, दफन कर दें, ये मुनासिब सवाल नहीं। क्यों? इसलिए कि ला युसअलु अम्मा यफअलु वहुम युसअलून, अल्लाह जो करता है ना उसके कामों के बारे में उससे सवाल नहीं किया जाता कि अल्लाह तूने ये क्यों किया, तूने वो क्यों किया, तूने ऐसा क्यों किया। अल्लाह का एक नाम क्या है, हकीम। कोई भी चीज अल्लाह ने बगैर हिकमत के पैदा नहीं की, तो ये सवाल ही मुनासिब नहीं। लेकिन फिर भी अगर आप हिकमत जानना चाहते कि भाई क्या रीजन है कि अल्लाह ने शर भी पैदा किया, तो नंबर एक आजमाइश और इम्तिहान के लिए, समझ गए, नंबर एक आजमाइश। क्यों? इसलिए कि खैर और शर, अगर खैर ही खैर होता तो सारे लोग कर लेते, तो शर अल्लाह ने डाल दिया ताकि इम्तिहान हो जाए कि कौन सिर्फ खैर पर रहता है, कौन शर की तरफ भी जाता है। तो ये अल्लाह ने आजमाइश के लिए कर दिया। नंबर दो कि खैर और शर के दरमियान तमीज के लिए, कि वाजे रहे कि ये देखो खैर है। मिसाल जानते हैं कि अगर गर्मी ना हो तो आइसक्रीम खाने का मजा है, अगर गर्मी ना हो तो आइसक्रीम की लज्जत का आपको एहसास नहीं होगा, आप सिर्फ सोचे सर्दी ही सर्दी हो, सर्दी ही सर्दी हो, तो फिर आइसक्रीम क्यों खाएंगे भाई यार, फिर सर्दी की लज्जत आपको मालूम। तो अरबी का एक जो है कायदा है, मुहावरा है, तो रफुल अशिया भी अजदादिहा, चीजें अपनी अपोजिट से पहचानी जाती। तो जब खैर के साथ शर आ गया ना तो अब जो है खैर का मकाम ज्यादा वाजे हो गया और शर क्या है वो ज्यादा वाजे हो गया, तो तमीज के लिए सारी चीजें। ऐसे ही मोमिन को ऊंचा मकाम देने के लिए अल्लाह ने शर पैदा किया है, कि बाज दफा अल्लाह मोमिन को किसी ऐसी हालत में डाल देता है जिस हालत में वो मोमिन रहना पसंद नहीं करता, लेकिन चूंकि अल्लाह की तरफ से डाला जाता है तो उस फैसले पर सब्र करता है, इस सब्र की वजह से अल्लाह उसके मकाम को क्या करता है, ऊंचा कर देता है। ऐसे ही फायदे में मशगूल करने का सबब है कि आपको अगर शर के नुकसानात मालूम हो तो आप उसकी तरफ नहीं जाएंगे, किधर रहेंगे आप, फायदे की तरफ रहेंगे। जो खैर का काम है, खैर में फायदा है, तो फायदे की तरफ रहेंगे। लेकिन अगर आपको शर के बारे में मालूम ही ना हो तो फिर आप जो है सही तरीके से खैर की अहमियत का अंदाजा नहीं लगा सकते। इसीलिए सहाबी रसूल हजरत हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते थे और नबी से नेकियों के बारे में पूछते थे और मैं क्या करता था, गुनाहों के बारे में पूछता था। क्यों? इस डर से कि कहीं मैं उसमें मुबतला ना हो जाऊं। तो इसीलिए खैर है और इसीलिए शर है। आइए देखते हैं कि खैर के कामों पर ताउन के मुख्तलिफ रास्ते क्या हो सकते हैं, किस किस तरीके से हमें ताउन, मैं सिर्फ इशारा करता चलूंगा। नंबर एक, भलाई के काम पर ताउन, अच्छा कोई भी अच्छा काम, किसी का भी आप ताउन कर दें। और एक बात याद रखें, जैसा कि मैंने कहा आप सोच भी नहीं सकते, आप रोजाना एक एक आदमी को, किसी को भी एक अच्छी बात बता दिया रोजाना, आपने अगले 5 सालों तक अगर ये मामूल बना लिया 5 सालों तक, तो 1800 दिन तक गोया कि मुसलसल आपको जो है सवाब मिलता रहा, 1800 दिनों तक 5 साल,
उसके अलावा आप दुनिया से चले जाएंगे, वो लोग रहेंगे, वो किसी और को बताएंगे, तो आपको सवाब मिलता रहेगा। ये सदक़े जारिया की एक शक्ल है। ऐसे ही किसी को मुनकर से रोकना भी खैर के काम पर ताऊन है। आपने किसी को देखा कि उसने तावीज पहन रखा है, उसने धागा पहन रखा है ला इल्मी में, या बस ऐसे ही जैसे हमारे नौजवान जवाब देते हैं ना, ऐसे ही पहन रखा, तो उसको आपने समझा दिया, उसने निकाल लिया। या ऐसे ही वो बाएं हाथ से जो है पी रहा था, उसकी आदत थी, खा रहा था, उसकी आदत थी, आपने उसको उस गलत काम से रोक दिया, तो इस पर भी आपको क्या है, पूरी जिंदगी जब तक वो अमल करता रहेगा आपको सवाब भी मिलता रहेगा। ये खैर के काम पर ताउन करने का फायदा है। तो किसी भी अच्छे काम पर किसी को बता दे भाई ये अच्छा काम है, किसी को बता दे भाई ये बुरा काम है, इससे दूर रहो। ऐसे ही मुसलमानों की जरूरतों को खत्म करने में ताउन करें। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन नफ्फसा अन मुमिनिन कुर्बतन मिन कुर्ब, बड़ी प्यारी हदीस है, बड़ी प्यारी हदीस है। फरमाए मन नफ्फसा अन मुमिनिन कुर्बतन मिन कुर्बि दुनिया, जो किसी मोमिन की दुनिया की परेशानी को दूर कर दे तो फायदा क्या होगा, नफ्फसल्लाहु अन्हु कुर्बतन मिन कुर्बि यौमिल क़ियामा, अल्लाह ऐसे बंदे की कयामत के दिन की कोई मुसीबत दूर कर देगा। ये अच्छाई के काम पर ताउन का फायदा हुआ। भाई आपको अगर मालूम हो जाए कि मैं जो है किसी मुसीबत में हूं, तो आप अगर दूर कर सकते हैं तो आए हेल्प कर दें। या मुझे अगर मालूम हो कि फला साहब जो है मुसीबत में है, मुझे मालूम हुआ, मैं गया, मेरी ताकत में था, मेरी इस्तेआत में था, मैंने उनकी तरफ से उस मुश्किल को दूर कर दिया, परेशानी को दूर कर दिया, तो अल्लाह ताला उसकी वजह से मेरी जिंदगी से, बल्कि जिंदगी नहीं कयामत, जो सबसे बड़ी मुसीबत वाला दिन है, सबसे बड़ी, इन ज़लज़लत अस्साअति शैउन अज़ीम, सबसे बड़ी मुसीबत वाला दिन है, उस दिन की मुसीबत को अल्लाह मेरी तरफ से दूर कर देगा। ये खैर के काम पर ताउन करने का फायदा है। आगे उसी हदीस के अंदर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन यस्सर अला मुसरिन यस्सर अल्लाहु अलैहि फिद दुनिया वल आखिरा, किसी की मुश्किल को सिर्फ आसान कर दो, पूरा काम नहीं, मुश्किल को दूर करना नहीं, मुश्किल को सिर्फ आसान कर दो। उसकी जिंदगी में मुश्किल थी, कोई परेशानी थी उसको, आपने उसकी मुश्किल को आसान कर दिया किसी भी तरीके से, शर्त यह कि वो हलाल तरीका हो, तो क्या फायदा होगा, यस्सरल्लाहु अलैहि फिद दुनिया वल आखिरा, अल्लाह ऐसे बंदे की मुश्किल को दुनिया में भी आसान करेगा, आखिरत में भी आसान करेगा। हम उसूलों पर ध्यान नहीं देते, हमें जाहिरी फायदा चाहिए, भाई मैं तेरा काम करूंगा तू मेरे लिए क्या करेगा, है ना, हम जाहिरी फायदा देखते हैं, क्या देगा तू मुझे, क्या देगा भाई। किसी को आप हायर करें अलग बात है, तब तो आप उसको मुआवजा दें, उसका मेहनताना दें, उसकी मजदूरी दें, उसको पैसे दें, तनख्वाह पर रखें, तो ये सारी चीजें अलग है। लेकिन आप इंसानियत के नाते, मुसलमान होने के नाते, अगर किसी के काम आ जा रहे हैं और आप वहां फायदा अपना ढूंढें, तो ये गलत बात है, ये गलत बात है। फरमाया मन यस्सर अला मुसरिन यस्सर अल्लाहु अलैहि फिद दुनिया वल आखिरा, तो अल्लाह ताला आपकी किसी मुश्किल को दुनिया में भी आसान करेगा, आखिरत में भी आसान करेगा। आगे बढ़े इसी हदीस में, फरमाया मन सतरा मुस्लिमन सतरहुल्लाहु फिद दुनिया वल आखिरा। आजकल ना हमारे यहां मसला क्या है कि हम अच्छाई किसको समझते हैं, भाई किसी के साथ अच्छा कर दो। अच्छाई सिर्फ ये नहीं है कि आप किसी के काम आ जाओ, अच्छाई ये भी है कि आपकी वजह से किसी का काम ना बिगड़े। अच्छाई सिर्फ ये नहीं है कि आप जो है किसी की अच्छाई को, किसी के जो है काम को समाज में कहें कि हाँ ये आदमी बड़ा अच्छा है, ये काम करता है, नहीं, ये सिर्फ अच्छाई नहीं है, ये तो अच्छाई है ये, लेकिन अच्छाई ये भी है कि किसी की बुराई आपको मालूम हो जाए तो आप उसका समाज में प्रचार ना करो। भाई आपको अगर मेरे बारे में मालूम हो गया कि हाफिज जी जो है मौली साहब ऐसे हैं, इनके अंदर फला आयत पाया जाता है, तो अब आप मेरे साथ ताउन करें, कैसे ताउन करें, या तो मुझे बता दें या तो चुप हो जाएं, या तो मुझे बता दें या चुप हो जाएं। मुझे बताएंगे फायदा आपको मिल जाएगा, चुप हो जाएंगे मेरे आयत को छुपा लेंगे। प्यारे नबी फरमाते हैं वो मन सतरा मुस्लिमन सतरहुल्लाहु फिद दुनिया वल आखिरा, जो किसी के आयत को छुपाएगा अल्लाह दुनिया और आखिरत में उसके आयत को छुपाएगा। आयबदार सब हैं, गुनहगार सब हैं, खामियां सब में हैं, कमियां सब में हैं, मुझ में भी, आप में भी, तो आप मेरे वाले आयब को छुपा लोगे तो आप मेरे साथ हेल्प कर रहे हो, ताउन कर रहे हो,
और इसका फायदा क्या मिलेगा, अल्लाह आप वाले ऐब को छुपा लेगा, दुनिया में भी और आखिरत में भी। दुनिया में भी किसी को मालूम नहीं होगा और आखिरत के मैदान में भी आपके गुनाहों का प्रचार नहीं किया जाएगा। तो ये जो है खैर के कामों पर। और इसी तरीके से आगे हदीस में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वल्लाहु फी औनिल अब्दि मा कान अल अब्दु फी औनि अखी, अल्लाह बंदे के ताउन में लगा रहता है जब तक बंदा अपने भाई के ताउन में लगा रहता है। आप बंदों का ताउन करेंगे, बंदों की हेल्प करेंगे, बंदों के काम आएंगे, जब तक काम आएंगे तब तक अल्लाह आपके काम आएगा। आप ताउन वाला हाथ उठा लेंगे, अल्लाह ताला भी हाथ उठा लेगा। एक तीसरी शक्ल यह है कि इस्लाह बैनन नास, इस्लाह बैनन लोगों के दरमियान इस्लाह करके ताउन करें, यह खैर के काम पर ताउन। हमारे यहां क्या है ना, लोग दुश्मनी की आग को भड़काने का काम करते हैं बजाय इसके कि सुलह सफाई कराएं, बजाय इसके कि दो बिछड़े हुए रिश्तेदारों को मिलाएं, बजाय इसके कि दो जो है जुदा हो जाने वाले लोगों को इकट्ठा करें, बजाय इसके कि मियां बीवी में जो अनबन हो गई है इनके अनबन को खत्म करें। बहुत सारी खवातीन, बहुत सारे मर्द हजरात जो है नाक का आना का मसला बना लेते हैं और जो है च्युंगम की तरह खींचते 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 तलाक और खुला की मंजिल तक पहुंच जाते। यह गलत बात है। लोगों के दरमियान इस्लाह करने में ताउन करें। अल्लाह क्या कहते हैं, इन्नमल मुमिनून इख्वा फअस्लिहु बैन अखवैकुम, तमाम मोमिन आपस में भाई भाई हैं, अपने भाइयों के दरमियान क्या करो, इस्लाह करो। वत्तकुल्लाह लअल्लकुम तुरहमून, अल्लाह से डरो ताकि तुम पर रहम किया जाए। और याद रखें कि लोगों को जोड़ने के लिए, पता है झूठ कितना बड़ा गुनाह है, लेकिन लोगों को जोड़ने के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने झूठ बोलना जायज करार दिया। कहा अगर लोगों को जोड़ने की बात हो, इतना बड़ा ताउन का काम आप कर रहे हो तो झूठ बोल सकते हो, तुम्हारे लिए गुंजाइश है, इतना बड़ा काम है ये। लेकिन हम नहीं करते, हम तो जो है फसाद की आग भड़काते हैं, दुश्मनी की आग भड़काते हैं, ये लोग जुदा हो जाए, ऐसा हो जाए, नाक का मसला बनाए। जरा सी बात, मामूली सी बात होती है, मामूली सी बात, और झगड़े और उस लड़ाई की नौबत नतीजा तलाक तक पहुंच जाता है, खुला तक पहुंच जाता है। तो लोगों को जोड़ने में ताउन करें, ऐसे ही समाजी और रिफाही कामों में अपना ताउन पेश करें। जहां कहीं भी आप देखें समाज में कुछ गलत हो रहा है, जिम्मेदारों को बताएं, आप खुद कर सकते हैं उसको दूर करें। जरूरी नहीं है कि मस्जिद से काम, कोई इदारा काम करे, आप चुपके से ये काम कर सकते हैं, किसी के घर राशन पहुंचा दें, समाज में कोई अच्छा काम कर जाएं, समाज में कहीं जो है पानी की जरूरत है रास्ते में आप पानी लगवा दें। जरूरी नहीं है इदारे से ये सारे काम हो, आप जो है कुछ ऐसी नेकियां भी करें कि आप और आपके रब के अलावा किसी तीसरे को उसकी खबर ना हो। लेकिन हमारा मसला क्या है, हम इस जमाने में नेकी कर रहे हैं, सबसे पहले उसका प्रचार करते, खुद का भी प्रचार करते और बेचारा जिसको दिया है उसकी भी फोटो लगा करके, भाई चल तेरे साथ मैंने 1500 वाला काम किया लेकिन आज तेरी इज्जत खाक में मिला देता, नाउज़ुबिल्लाह। ये ताउन नहीं है। और इसी में एक बात मैं जोड़ दूं, हमारे यहां बहुत सारे लोग किसी की मदद करते हैं तो क्या कहते हैं, अरे नहीं कुछ नहीं, बस दुआ करना मेरे लिए। क्या कहते हैं किसी की मदद, किसी को खाना देते हैं ना तो कहते हैं नहीं कुछ नहीं, बस मेरे लिए दुआ करना, मेरा फला काम हो जाए, एक जगह कंपनी में पैसा लगाया हूं, बस जो है मेरा काम हो जाए। ये आप ताउन नहीं कर रहे, ये सौदा कर रहे हैं, ये ताउन नहीं है, ये सौदा है। सवाब किस चीज का चाहिए आपको, किस चीज का सवाब चाहिए आपको? वो जो गरीब को 5000 रुपए दिया उसका सवाब चाहिए? बदले में उससे दुआ का मुतालबा क्यों किया आपने, उससे दुआ का मुतालबा क्यों किया? शरीयत की तालीम क्या है, अल्लाह ने क्या कहा मोमिनों के ताल्लुक, وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا إِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللَّهِ لَا نُرِيدُ مِنْكُمْ جَزَاءً وَلَا شُكُورًا। अल्लाह कहते हैं कि ये मोमिन बंदे ये माल की मोहब्बत के बावजूद या अल्लाह की मोहब्बत की खातिर मिस्कीनों को, यतीमों को, कैदियों को, जरूरतमंदों को खाना खिलाते हैं और क्या कहते हैं, हम तुम्हें अल्लाह के लिए खिला रहे हैं, हम तुमसे कोई बदला कोई शुक्रिया नहीं चाहते। आज यहां कोई सेठ मदद कर दे किसी की ना और वो सामने से शुक्रिया ना बोले तो दो चार जगहों पर प्रचार भी करे, मैंने उसकी मदद की, उसे थैंक यू भी नहीं बोला, थैंक यू के लिए मदद किया था आपने, सामने वाले से दुआ चाहिए इसलिए मदद किया उसकी, तो भाई ये तो सौदा हो गया।
फिर सवाब नहीं मिलेगा आपको। शरीयत क्या तालीम देती है, किसी की मदद करो तो उसको इतना कह सकते हो कि मेरे भाई अल्लाह तुम्हें इस माल में बरकत दे जो मैं तुम्हें दे रहा हूं, मुझे तुमसे कुछ नहीं चाहिए, ये काम मैं अल्लाह के लिए कर रहा हूं, ये काम अल्लाह के लिए कर रहा हूं। तो जो है समाजी रिफाही कामों में, सोशल कामों में बढ़ चढ़कर हमें हिस्सा लेना चाहिए। फिर से जुमला दोहराऊं कि हमारी कुछ नेकियां ऐसी भी होनी चाहिए कि जिनकी हमारे अलावा हमारे घर वालों को और हमारे साथ हमारे बिस्तर पर सोने वाली हमारी बीवी तक को खबर ना हो, ऐसी कुछ नेकियां हमें जमा करना चाहिए। एक और चीज इसी में कि घरों और रास्तों की सफाई पर ताउन, अपना ताउन पेश करें, घरों को साफ रखें। हमारे यहां लोग गंदा करके चलते हैं, अरे है ना बीवी काम करने के लिए, मेरी बेटी है ना, बहन है ना, काम करने वाली आती है ना, भाई काम करने वाली आती है, अपना घर गंदा करके रखोगे? कहीं भी जो है चप्पल यहां है, मोजा वहां है, जूता वहां है, कमीज वहां है, पैंट वहां है, जींस वहां है, बेल्ट वहां है, और सुबह उठेगा तो तलाश करेगा कहां रख दिया, कबाड़ खाना बना रखा घर को, है ना काम करने वाली, गलत बात है ये। घरों को साफ रखने में अपना ताउन पेश करो। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारा काम बीवियों से नहीं कराते थे, पेवंद खुद लगा लिया करते थे, कपड़े फट जाते थे सिल लिया करते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने जूते वगैरह खुद ठीक कर लिया करते थे, अपनी बीवियों की हेल्प किया करते थे। ऐसे ही बीवियों को भी चाहिए कि अपने शौहरों के काम में जितना ताउन कर सकती हैं करें, जिस भी तरीके से उनके काम आ सकती हैं आए, घरेलू कामों में घर के हुदूद तक हमें एक दूसरे का खैर खा। और ये बात छोड़ दें कि अगर मैं अपनी बीवी के काम आ जाऊंगा तो लोग मुझे जोरू का गुलाम कहेंगे, अगर बीवी का काम करना, बीवी की खिदमत करना अगर बीवी की गुलामी है तो ये काम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया था, लिहाजा हमें भी करना चाहिए। कहने वालों का क्या, कहने वाले तो नमाज पढ़ने पर भी तनकीद करते रहते हैं और नमाज पढ़ने पर भी न जाने क्या कहते, तू ये हो गया वो हो गया। तो घरों में अपना ताउन पेश करें, रास्तों की सफाई पर अपना ताउन, यहां वहां कचरा, बाद लोग घर से निकलते कचरा हाथ में लिया, कचरा हाथ में लिया फेंकते चलते हैं, वो कहीं भी जाता है किसी के ऊपर भी जाता है, बाद लोग खिड़की से बाहर फेंक देते हैं, और सारे लोग तो फेंक रहे, अरे सारे लोग जो कर रहे तुम भी वही करोगे, फिर समाज को बेहतर बनाने में तुम्हारा ताउन का, फिर रास्तों की सफाई में तुम्हारा ताउन का, फिर तो गैर जिम्मेदार इंसान हुए। तो जिम्मेदार इंसान बनना चाहिए और रास्तों की सफाई पर तवज्जो देना चाहिए। ऐसे ही बहुत सारे जो भी खैर के काम हो सकते ताउन करें, बुराई के काम पर कैसे ताउन हो सकते, एक दो बात बताकर मैं बात खत्म करूंगा। कभी भी बिदात खुराफात बुराई और जो है रसूम और रिवाज के कामों में ताउन ना करें, कभी भी नहीं। और अब हम कुछ लोगों ने पिछले कुछ सालों से फैसला कर रखा है, लड़की वाले शादी में बुलाते हैं, दावत रखते हैं, हम नहीं खाते, खिलाना तुम्हें जिसको खिलाओ, 200-500 बरातियों को खिलाओ, हम उसको हराम नहीं कह रहे, हम नहीं कह रहे शरीयत ने हराम किया उसको, भाई कुछ घर के खास मेहमान होते हैं खिलाओ उनको, बेशक खिलाओ, लेकिन ये क्या कि कार्ड छपवाओ लोगों को दावत दो, ऐसा लग रहा है वलीमा कर रहे हो, तो ये जो है बिदात के गलत कामों, रसूम और रिवाज के कामों पर ताउन, ऐसी तमाम चीजों में जाने से अपने आप को बचाए। हमारे यहां दावत के नाम पर लोग जो है न जाने कैसे कैसे लोगों की दावत कबूल कर लेते हैं, ऐरा गैरा नथु खैरा, जिसने भी दावा है चलो खाना मिलेगा, फिर आओ फिर यहां तक हलक तक ठूस करके आते हैं, आज तो दावत है, बाद लोग तो जुमला भी अदा कर दोपहर में खाना ही नहीं खाते कि शाम को दावत है। अजीब ये दुनिया है भाई। बुराई के कामों पर ताउन नहीं होना चाहिए, ये मर्दों को भी चाहिए और औरतों को भी चाहिए। ऐसे ही हमारे यहां बहुत सारे लोग फहाशी और फितनों के काम में ताउन करते हैं, वीडियो वगैरह शेयर करना, भाई ये फिल्म अच्छी है ले मैंने देखा तू भी देख, औरत भी बोलती है ना, अरे बहन तूने वो सीरियल देखा वो ड्रामा बड़ा अच्छा है, वो फला एक्टर आया था इस मौके से क्या एंट्री थी उसकी बड़ा अच्छा है वो, फिर वो बोलती है वो देखती है, अरे तूने अपना अकाउंट बुराइयों का चालू कर रखा था किसी और को बता करके उसकी एक ब्रांच खोल ली तूने, ये हंसने की बात नहीं है, ये हम नंगे हैं इस हमाम में, हमारा समाज नंगा है इस हमाम में, ये मर्दों का भी मामला है। और देखे कॉलेज वगैरह में बच्चे हे ये म्यूजिक ये गाना ये जो है थिरकना ये नाचना ये डांस ये फला का मुचरा है फला का ठुमका लो तब सुनो देखो
बड़ा अच्छा ड्रामा, बड़ा अच्छा सीरियल, बड़ी अच्छी मूवी आई हुई, चलो देखते। ये गलत कामों पे ताउन अल्लाह को पसंद नहीं। अल्लाह वला ताअवनु अलल इस्म वल उदवान, गुनाह, मासियत, नाफरमानी, ज्यादती, जुल्म, दुश्मनी, इन तमाम कामों पर आपको ताउन नहीं करना। तो फहाशी, फितने, बदकारी के जो भी काम है, किसी का ताउन मत करो और ना ही किसी से ताउन लो। एक आखिरी बात, नशा आवर अशिया पर भी बहुत सारे लोग ताउन करते हैं और ताउन लेते हैं। तंबाकू खोर है, बाजू वाले को देखा तंबाकू बना रहा, मेरे लिए भी बना। हाँ हाँ बनाता है। सिगरेट पीता है, कश ले रहा है तो दोस्त को भी देता है, तू भी ले। हाँ हमारे यहां बहुत सारे लोग अच्छे होते हैं, लेकिन घर पे कोई ऐसा मेहमान आ गया सिगरेट पीने वाला, खुद नहीं पीते लेकिन सिगरेट पीने वाला मेहमान आ गया, बड़ी मोहब्बत से बेटा जा सिगरेट ला उनको पीने का है। क्यों गुनाह जमा कर रहे भाई, खुद तो नहीं पी रहे, बड़ी अच्छी बात है। वो मेहमान है, उसकी जहां तक तकरीम और इज्जत करना है करो, जहां शरीयत आ गई वहां मेहमान जाए, नाराज होता हो। जिसने अल्लाह को खुश किया लोगों को नाराज किया परवाह नहीं, और जिसने अल्लाह को नाराज किया लोगों को खुश किया, तो ऐसे बंदे की जिंदगी मलामत वाली, परेशानी वाली, तंगी वाली है। अल्लाह भी नाराज होता है, बंदे भी ना है। यही तो था, यही तो था। अल्लाह को नाराज करोगे तो अल्लाह तो नाराज होगा ही। तुम जिनको खुश करने के लिए काम करते हो ना, अल्लाह उन लोगों को भी आपसे नाराज कर देगा। लेकिन अगर अल्लाह को खुश किया लोग नाराज होते, फर्क नहीं पड़ता। आज अल्लाह खुश है, कल अल्लाह इन तमाम लोगों को भी आपसे खुश कर देगा। लोग कहेंगे अरे ये बंदा था, सारे लोग बुराई कर रहे थे, इसने नहीं किया था, सारे लोग इस तरफ जा रहे थे, ये नहीं गया था, क्योंकि इसने अल्लाह को खुश करने के लिए काम किया था। तो बीड़ी, गोवा, गुटखा, सिगरेट, तंबाकू, खैनी, चैनी, न जाने क्या क्या जो भी बलाएं हैं, ये सारी चीजें अल्लाह वास्ते इनसे अपने आप को भी बचाएं और इन चीजों पर किसी का ताउन ना। हमारे यहां अगर घर में कोई काम हो रहा हो और कोई गोवा गुटखा खाने वाला मिस्त्री मौजूद हो और वो कहे कि भाई हमें जो है तंबाकू वाला पान चाहिए, बीड़ी चाहिए, सिगरेट चाहिए, हमारा पूरा घर मना कर देता, पूरा घर मना कर, भाई तुम्हें ये खाना है अपने पैसे का खरीदो जाओ, लेकिन ना यहां खा सकते हो ना यहां पी सकते हो, काम करना है करो, नहीं करना है चले जाओ, दूसरा मिस्त्री, दूसरा मजदूर, दूसरे लोग मिल जाएंगे। हम सौदा बड़ी आसानी से कर लेते हैं, हमें आसानियां चाहिए ना, इसलिए बड़ी आसानी से मेहमान आए नाराज नहीं होना चाहिए। हम तो नहीं पीते, अरे हम तो बड़े अच्छे नहीं पीते, लेकिन ताउन तो कर रहे मेरे भाई, उसको पिला करके, उसको पिला करके ताउन कर रहे हो, खुद नहीं पी रहे हो, गुनाह नहीं मिलेगा सवाब मिलेगा, लेकिन दूसरों को पिला रहे हो, अपना पैसा लगा रहे हो। तो कयामत के दिन सवाल किया जाएगा, माल कहां से कमाया और कहां लगाया? तो माल तो हलाल कमाया था, अपने ऊपर खर्च कर रहे थे, अच्छी बात थी, लेकिन वो मेहमान आ गया सिगरेट वाला, धुएं वाला, तो आपने उसके लिए सिगरेट मंगवा लिया, अपना पैसा हराम जगह पर लगा दिया, इसका जवाब अल्लाह के यहां आपको देना पड़ेगा। तो ये कुछ बातें थी जो खैर और शर के कामों में ताउन के हवाले से मैंने आपके सामने रखी, जिनका खुलासा ये है कि खैर का काम जो भी हो, चाहे दुनियावी या उखरवी, हमें उसमें लोगों का ताउन करना चाहिए, लोगों की हेल्प करनी चाहिए, जैसे भी, चाहे खुद जा करके वो काम कर दें, रास्ता बता दें, माल दे दें, या इसी तरीके से शर के कामों में किसी का भी ताउन करने से बचना चाहिए, चाहे उस शर का ताल्लुक दुनिया से हो या आखिरत से हो। यही शरीयत का उसूल है, यही कायदा है, यही कानून है। अगर खैर के काम में आपने ताउन किया, उस बंदे ने वो काम किया, उसको भी सवाब मिलेगा, आपने बताया है आपको भी सवाब मिलेगा। अगर शर के काम में ताउन किया तो जो बुराई कर रहा है उसको तो गुनाह मिलेगा ही, लेकिन चूंकि आपने बताया है, मदद की है, इसलिए आपको भी गुनाह मिलेगा। फैसला आपके हाथ में है कि आप कौन सा रास्ता इख्तियार करना चाहते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है अल्लाह हम सभी को खैर के कामों में एक दूसरे का ताउन करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हम सभी को एक दूसरे का हमदर्द, मुआविन, मददगार बनाए, एक दूसरे के काम आने वाला बनाए। अल्लाह हमें दीन और इस्लाम की रोशनी में ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए और शर के कामों में किसी का भी ताउन करने से अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए। जब तक दुनिया में जिंदा रखे, इस्लाम और ईमान पर जिंदा रखे, खातिमा हो तो खातिमा बिलखैर हो। वसल्लल्लाहु तआला अला नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व असहाबिहि अजमईन। برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.